तो हेलो गाइस, हम आज पहुंच गए हैं पटवा वाटरफॉल। जा रहे हैं हम लोग ब्लॉग करने के लिए। तो भूल गए थे तो अभी स्टार्ट कर रहे हैं। आज रास्ता पहुंचने के बाद देखना है कहाँ पहाड़ पार करवा रहे हैं लोग। हाँ, कहाँ खड़े कितना पता हमने कब चले नहाने के लिए छोड़ दे रखे हम लोग।